God, my Mother, be hailed. God, give the earth and great success. With truth and love, we'll conquer all. For God, a land and SFS. Alma Mater, be hailed. God, give the earth and great success. With truth and love, we'll conquer all. For God, a land and SFS. Let us united be to do a glorious college name. High on the hill, a beacon light is she, leading her children on to faith. March on to glory is a message bold, spread truth and love both far and wide. Loyal to the hands who reigns of guidance hold, teacher and pupil side by side. Alma Mater, be hailed. God, give the earth and great success. With truth and love, we'll conquer all. For God, our land and SFS. Alma Mater, be hailed. God, give the earth and great success. With truth and love, we'll conquer all. For God, our land and SFS. A very good morning to all of you. I, Dr. Sarika Gurav, Assistant Professor in Botany Department, St. Francis D. Sales College, Nagpur, welcome you all on behalf of the management and Principal Dr. Katie Thomas for International Yoga Day celebration. Today we have with us Dr. Mrs. Ashwini Paradkar. Ma'am is working as a librarian with SFS College and is a very well-known face amongst all of us. She has completed her bachelor's and master's degree in library science and stood first in the merit list and is recipient of gold medal in both the examinations. She is NETSET and PhD. Ma'am has participated in various international, national and regional seminars, conferences, workshops and training programs. As a resource person, she has delivered about 60 lectures. And she has published many research articles and has worked on various research projects. She is a life member of various organizations. Besides being busy with all these, most important is that she is associated with Janardhan Swami Yogabhyasi Mandal and Jeevan Vidya Mission. She has passed Asan Praveen examination conducted by Janardhan Swami Yogabhyasi Mandal Nagpur and stood third merit. She is a devoted yoga abhyasi and has incorporated yoga in her day-to-day life very effectively. Now, I invite Dr. Paradkar ma'am to enlighten us on importance of yoga. Over to you, ma'am. Thank you, Sarika. Aaj ke is Antarrashtriya Yoga Divas ke upalaksh par सभी विद्यार्थी वर्ग यहाँ उपस्थित विद्यार्थी वर्ग और शिक्षक वर्ग सभी को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। सबसे पहले तो आपके मन में यह सवाल होगा कि आज के दिन हम 21 जून को ही यह योग दिवस क्यों मनाया जाता है। तो इसका कारण ये है कि आज का जो दिन है 21 जून, उस दिन जो सूर्यास्त और सूर्योदय इसका जो समय है वो सबसे ज्यादा होता है, सबसे ज्यादा सबसे वी से कि इट इज अ लॉन्गेस्ट डे ऑफ द ईयर। और आज से हम कहते हैं कि दक्षिणायन शुरू हो जाता है। जैसे हम सबको मकर संक्रांति मालूम है और जो सभी भारत में हम सब मनाते हैं, वैसे ही दूसरी संक्रांति हर महीने संक्रांति होती है सूर्य का संक्रमण। आज का संक्रमण कर्क राशि में होता है और उसको कर्क संक्रांति भी कहा जाता है और अब से दक्षिणायन शुरू हो जाता है आज के दिन से। तो आज का दिन अगर दिन सबसे बड़ा है तो उसका क्या इम्पोर्टेंस है,
क्योंकि सूर्य सबसे ज्यादातर हमारे साथ है, मतलब प्रकृति, और सूर्य से ही सब कुछ चलता है, यानी सूर्य से पेड़ पौधे और हमको जो भी ऊर्जा मिलती है वो सूर्य से मिलती है, तो इसीलिए आज के दिन का महत्व है। तो यह जो संकल्पना है ये आज का नहीं है कि अभी हमने, ऑल्दो वी आर सेलिब्रेटिंग योगा डे 2015 से, 2014 में इसका प्रपोजल रखा गया और 2015 से हम मना रहे हैं, लेकिन उसके पहले से ही कई साल पूर्व हमारे नागपुर में, महाराष्ट्र के नागपुर में एक बहुत बड़े योगा स्वामी जी होके गए, उनका नाम है जनार्दन स्वामी, जिनके नाम से हमारे यहाँ पे जनार्दन स्वामी योगाभ्यासी मंडल है रामनगर में। तो ये जो स्वामी जी थे उन्होंने उस समय में प्रचार और प्रसार किया नागपुर में खास करके, और नागपुर के आसपास सभी जगह में, विदर्भ में योगा का प्रचार किया। तो स्वामी जी ने तब 1970s में ही ये उन्होंने ये किया था, प्रपोज किया था कि 21 जून को हमने योग दिवस मनाया मनाना चाहिए। वो आगे जाके जो ऐसे जो तपस्वी होते हैं या स्वामी जी होते हैं उनका सपना इस तरह से साकार होता है, और आज हम ऑल ओवर द वर्ल्ड योगा डे मना रहे हैं, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस आज मनाया जा रहा है, कितनी सारी कंट्रीज आज ये सब इसमें सहभागी होती है और मनाती है। आज हम योग की बात करते हैं तो स्वामी जी का एक संदेश था, ये जो जनार्दन स्वामी जिनके बारे में कहा उनका एक संदेश था, और वो संदेश यह कहता है, समाधानाय सौख्याय निरोगत्वाय जीवने योगमेवाभ्यसेत् प्राज्ञ यथाशक्ति निरंतरम। अब ये संदेश क्या कहता है कि जीवन में समाधान, सुख और निरोगी अवस्था प्राप्त करने के लिए हमको क्या करना चाहिए, तो यथाशक्ति क्यों न हो, यानी जितनी हमारी शक्ति हो, यथाशक्ति और निरंतर, ये दो बहुत महत्वपूर्ण शब्द है इसमें, कि हमको यथाशक्ति और निरंतर रोज करना चाहिए, योगाभ्यास करना चाहिए। अब आप कहेंगे कि योग हमको क्यों करना चाहिए, क्यों हमने योगाभ्यास करना चाहिए, और योगाभ्यास क्या होता है, तो योगाभ्यास मतलब आसन और प्राणायाम का अभ्यास। अब योग का अर्थ जो है, योग मतलब जुड़ना, तो जुड़ना किसी भी चीज से हो सकता है, हर चीज से जुड़ना, जहां पे आप हो वहां पे आपको जुड़ना है, तो उसको हम कहेंगे योग। अब ये जो योग की परंपरा है ये हमारी बहुत पुरानी परंपरा है, ऋषियों से भारत के, हम कहते हैं कि भारत की परंपरा है, योग भारत की देन है और ऋषियों से चलती आ रही है। अब हम ये कैसे कह सकते हैं, और क्योंकि अलग अलग तरह के आसन है, इतने सारे आसन है कि कई आसनों के हमको नाम भी पता नहीं है, करीब करीब 84 तो आसन है ही, जिसमें से कुछ ही हम 10 आसन फेमस है और जो सबको मालूम है। अब ये आसन ऋषियों ने कैसे खोजे, कैसे उनको पता चला, तो जुड़ गए, वो किससे जुड़े, तो वो प्रकृति से जुड़ गए, उन्होंने एनिमल्स को देखा आजू बाजू में, किसी भी वो जंगलों में रहते थे तो मयूर को देखा, मोर को देखा तो मयूर आसन मिला, मगरमच्छ को देखा तो मकर आसन तैयार हुआ, बक रहता है स्वैन उसको देखा तो बकासन, फिर सिंह है, व्याघ्र है, शेर को देखा तो व्याघ्रासन हुआ, तो गाय को देखा तो गोमुखासन। तो ये जो ऑब्जर्वेशन है, नॉट ओनली ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन के साथ साथ जुड़ जाना उस प्राणी से, वो इस तरह से जुड़ गए कॉन्सेंट्रेशन के साथ कि उनकी जो पोज है, जैसे मयूर की पोज है, तो मयूर की पोज में अगर हम जाते हैं, मयूर की तरह खड़े होते हैं तो शरीर को क्या लाभ होता है, तो मगरमच्छ जैसे पानी में पड़ा रहता है, हम कहते हैं कि मगरमच्छ पूरा ऐसे, कभी भी आप मगरमच्छ के अगर विजुअलाइज करेंगे तो मगरमच्छ आंखों के सामने आता है और वो ऐसे पड़ा हुआ है, तो उससे बना है मकरासन। तो मकरासन की पोज में अगर हम शरीर को रखते हैं, लेटे रहते हैं, तो हम रिलैक्स रहते हैं, वो हमेशा रिलैक्स रहता है, तो हमारे शरीर को रिलैक्सेशन मिलता है। तो एक एक प्राणी को देखते गए और आसन हमारे हमको पता चलते गए, सांप को देखा तो भुजंगासन बना, सर्पासन बना, कोबरा को देखा तो कोबरा पोज बनी, तो अगर हम कोबरा पोज में आ जाते हैं तो कोबरा पोज से ऋषियों को पता चला कि हमारे जो स्पाइनल कॉर्ड है वो स्पाइनल कॉर्ड को फायदा होता है, हमारे पेट को फायदा होता है। तो प्रकृति को देखा, एनिमल्स को देखा, नॉट ओनली एनिमल्स को नहीं देखा, उन्होंने पूरी प्रकृति देखी, तो वृक्ष को देखा तो वृक्षासन बन गया, हम कहते हैं ताड़ासन, ताड़ासन एक वृक्ष का नाम है, वृक्षासन एक वृक्ष को देखकर उन्होंने बनाया, तो वृक्ष की तरह स्थिर खड़े हो गए, एकदम स्टेबल, तो उस तरह से खड़े हुए तो वो आसन बना वृक्षासन। कमल की तरह बैठना, या कमल को देखा जिस तरह कमल है, तो
कमल को देखकर बन गया पद्मासन। तो प्राणियों को भी देखा, पशुओं को देखा, वृक्षों को देखा, फूलों को देखा और हर एक से भ्रमर को देखा। तो हर एक से उन्होंने कुछ ना कुछ लिया, उनसे जुड़े और उसका लाभ क्या हो सकता है ये उन्होंने सोचा। उसके ऊपर उनको संशोधन भी करने की जरूरत नहीं, उनको अपने आप से पता चला कि इससे इस तरह के आसन बनते हैं। और इसमें खास करके जो ऋषि है जिनकी वजह से ये हमको पता चला, उनका नाम है पतंजलि। तो पतंजलि ऋषि ने ये पूरा शास्त्र तैयार किया, लिखा। योग ये शास्त्र है क्योंकि इट इज साइंटिफिक। ऐसा नहीं है कि हम सिर्फ हवा में बात कर रहे हैं कि आसनों से ऐसा होता है। आप जो भी करते हैं आसनों का परिणाम हमारे शरीर पर होता है और उसका प्रभाव हमको दिखता भी है और वी कैन फील द ये जो भी प्रभाव हमारे महसूस कर सकते हैं आप उस प्रभाव को। तो इट इज अ साइंस। साइंस क्योंकि आप उस पोज में जाते हैं तो आपकी जो बॉडी है, तो बॉडी में हमारे जो अलग अलग सिस्टम्स है, सर्कुलेटरी सिस्टम है, हमारे जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, हर एक सिस्टम को उसका इफेक्ट होता है। उसमें पॉजिटिव इफेक्ट वी कैन फील कर सकते हैं हम लोग उसको। और अभी तो ये जो हमारा दौर चल रहा है, जिस युग में अभी है और ये जो आजू बाजू का वातावरण है हमारा, पैंडेमिक में हम जी रहे हैं सब लोग। तो पैंडेमिक में सबसे इम्पोर्टेंट अभी हम क्या देखते हैं कि स्ट्रेस है, सब जगह पे तनाव है, एवरीबडी इज स्ट्रेस्ड कुछ ना कुछ कारण से। क्योंकि हम अगर हमको व्याधि हुई है तो उसके वजह से हमको तनाव है, या हमारे परिजनों को व्याधि हुई है तो उसके वजह से हमको तनाव होता है। उस नॉट ओनली तनाव, तनाव का जो परिणाम है हमारे शरीर पर होता है। और जो लोग कोविड से अफेक्ट हो गए हैं, तो कोविड तो बेसिकली हम अभी क्या देख रहे हैं कि किस पर अटैक कर रहा है, तो ऑक्सीजन लेवल पर, हमारे श्वास को अटैक कर रहा है। तो श्वास के ऊपर अगर काम करना है या हमारे शरीर को अगर सुचारू रूप से रखना है तो उसके लिए क्या है, तो उससे अगर हमको उस स्ट्रेस से अगर फ्री होना है तो सबसे बेस्ट हमारे लिए उपाय योजना है वो है आसन और प्राणायाम। तो आसन अगर हम करते हैं तो जैसे कि मैंने कहा जुड़ जाना, तो ऋषियों ने सिर्फ प्रकृति से, अभी मैं कह रही थी कि ऋषि प्रकृति से जुड़ गए, पौधों से जुड़ गए, नॉट ओनली आजू बाजू जो दिख रहा है उससे नहीं जुड़े, वो हमारे शरीर से भी जुड़ गए। तो शरीर से जुड़ने के बाद उनको पता चला कि कौन सा आसन करने से कौन से हमारे शरीर के इस पर प्रभाव पड़ता है। तो अगर हम मकर आसन करते हैं तो शरीर को क्या लाभ होता है, अगर हम ताड़ासन करते हैं तो कहाँ उसका इफेक्ट होता है, हर एक चीज है ना, हमारी थायराइड यानी जो हमारे डिफरेंट ग्लैंड है, थायराइड ग्लैंड पर क्या प्रभाव होता है, हमारे पीनियल क्या प्रभाव होता है, ग्लैंड ने ऑब्जर्व किया और पूरा साइंटिफिकली उन्होंने मेंशन किया है। तो एक एक आसन सिर्फ आसन नहीं है, इट कम्स अलोंग विद ऑल इट्स बेनिफिट्स। नॉट ओनली आसन कहेंगे तो शरीर की विभिन्न पोजेस हम कह सकते हैं। अगर आप नेट को सर्च करेंगे और अगर आप सर्च करेंगे कि एनिमल्स के नाम से कौन से पोजेस है, तो आपको देखेंगे एनिमल की पोज और उस पोज से रिलेटेड आसन और उसका प्रभाव, वो आपको पूरा वहां पे आप देखने को मिलेगा। तो आसनों के थ्रू हम शरीर से जुड़ते हैं। अब उसमें अभी रिसेंटली जैसे अपने कॉलेज ने एक वर्कशॉप ऑर्गेनाइज किया था 5 दिन का, तो जिसमें एक बहुत ही प्रसिद्ध योग प्रेमी है पराग जोशी सर, उन्होंने हमको गाइडेंस दिया। 5 दिन का यह योग वर्ग चला, वो अभी यूट्यूब पर आप सभी के लिए अवेलेबल रहेगा, आप उस वर्क को जरूर देखिए। वो छोटा सा एक मॉड्यूल था 5 दिन का जिसमें उन्होंने बेसिक आसन और प्राणायाम सिखाया। तो उसमें सबसे पहला वो चीज क्या करते थे, या अगर आप किसी भी आसनों का अभ्यास करते हैं तो सबसे पहला उसमें जो अभ्यास रहता है वो क्या रहता है, तो उसमें एक रहता है उत्थित विवेकासन। तो उत्थित विवेकासन मतलब क्या कि आप हाथ जोड़कर नमस्कार की स्थिति में खड़े हो जाते हैं। अब ऐसा है कि हम सारी गतिविधियां बचपन से लेकर आज तक करते रहते हैं लेकिन कभी हम हमारे शरीर को नहीं देखते ना, हम कभी हमको ये सिखाया जाता है कि आप श्वास लो, क्योंकि जैसे हम पैदा हुए हमारा श्वास अपने आप चल रहा है, अभी भी हमारा श्वास चल रहा है। हम ये नहीं कह सकते कि हम श्वास लेते हैं या हम श्वास छोड़ते हैं, श्वास वो ऐसी एक प्रक्रिया है जो ऑटोमेटिक हो रही है, हमको पता भी नहीं है। हमको कब पता चला, जब कोविड आया और उसने हमारे श्वास को अफेक्ट किया तब हमको पता चला, तब हम उठे यानी हमारी नींद खुली कि अरे श्वास के ऊपर इस तरह से अफेक्ट होता है, और श्वास के ऊपर इफेक्ट हुआ तब हमको पता चला कि हमारी ऑक्सीजन लेवल कम होती है, तो ऑक्सीजन को कैसे बढ़ाए, तो इसीलिए हम मेडिसिन ले रहे हैं या हॉस्पिटल से हेल्प ले रहे हैं।
लेकिन उसके पहले ही अगर हमको पता चले कि शरीर का इस तरह का सिस्टम है जिसमें अगर हम ठीक से खड़े होते हैं, अगर हम स्ट्रेस फ्री होते हैं, तो अपना ऑक्सीजन या आसन करने से हमारा ऑक्सीजन अपने आप बढ़ता है और हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है उसके ऊपर प्रभाव पड़ता है। नॉट ओनली दैट, वो ब्लड सर्कुलेशन इस तरह से होगा कि एक एक आपका जो शरीर का कण कण है वहां तक आपका ऑक्सीजन पूरा सप्लाई जो है वहां तक आपका पहुंच जाता है, और जो ब्रीदिंग है वो प्राणायाम के थ्रू एकदम परफेक्ट हो जाता है। तो जब हम उत्थित विवेकासन में खड़े हो जाते हैं तब हमको पता चलता है, पहली बार जब हम खड़े होते हैं तो हमको पता चलता है कि हम ठीक से खड़े भी नहीं हो पाते, क्योंकि अगर हमको कहा जाए कि 10 मिनट बिना हिले डुले खड़े हो जाइए तो आप महसूस करेंगे कि आपकी बॉडी अनकॉन्शियसली मूव होती है, हम डोलते रहते हैं, आगे जाते हैं पीछे जाते हैं, और कई लोगों को तो अगर आंख बंद करके खड़ा होने के लिए कहा जाए तो चक्कर आ जाती है। तब हमको पता चलता है कि शरीर से हम कितना काम लेते हैं, जैसे कि मैंने कहा कि हमारा श्वास चल रहा है हमको पता भी नहीं चलता। तो उत्थित विवेकासन में हम क्या करते हैं, खड़े रहते हैं और खड़े रह के हमारे शरीर के एक एक पार्ट को देखते हैं, मन ही मन देखते हैं। ऐसे तो हमको बॉडी दिखती है, हम हाथ देखते हैं, हमारा पैर देखते हैं, हमको दिखता है अगर हाथ में कुछ लग गया तो, लेकिन अंदर में अगर कुछ होता है हमारे शरीर में, अगर कुछ भी, जैसे अभी हम ऑक्सीजन की बात करते हैं, ऑक्सीजन कम होता है तो हमको बाहर से नहीं दिखता, वो अंदर महसूस कर सकते हैं। लेकिन अगर हम उत्थित विवेकासन में खड़े होके शरीर के एक एक पार्ट को देखते हैं, हम हमारे सिर की तरफ ध्यान ले जाते हैं, हम हमारे कपाल की तरफ ध्यान ले जाते हैं, एक एक करके देखते हैं और उसको रिलैक्स करते हैं, हाथों को देखते हैं, बाहर से नहीं, हम अंदर से मन से देखते हैं इन शरीर के अलग अलग पार्ट्स को, हाथ देखते हैं, पैर देखते हैं, उंगलियों को देखते हैं, और तब जाके हमको पता चलता है। और उसमें इंस्ट्रक्शन दी जाती है कि आप शरीर को देखो और उसको रिलैक्स करो, हाथों को देखो उसको शिथिल करो, आप पैरों को देखो शिथिल करो, पीठ की तरफ ध्यान ले जाइए, एक एक मन के को देखिए और उसको रिलैक्स कीजिए, ऐसे इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं। नॉट ओनली इन उत्थित विवेकासन बट ऑल्सो इन शवासन अगर हम करते हैं तो शवासन में भी इस तरह के इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं। उसके भी आगे के और एक स्टेप है जिसको हम कहते हैं योग निद्रा। तो योग निद्रा भी अगर हम करते हैं जिसमें हम रिलैक्स पोज में पड़े रहते हैं, लेटे रहते हैं, और हमको इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं कि शरीर के एक एक पार्ट को आप रिलैक्स कीजिए, तब जाके हमको पता चलता है कि हमारे शरीर में कितना स्ट्रेस भरा पड़ा है। अगर आप हाथ को देखेंगे या हमारे मस्तिष्क को देखेंगे तो मस्तिष्क में कितना स्ट्रेस है। अब मस्तिष्क में जो स्ट्रेस है वो है बिकॉज ऑफ हमारे थॉट्स जो कंटिन्यूअसली चलते रहते हैं और हमको पता ही नहीं चलता। अभी यहाँ हम बात कर रहे हैं योग की, योग से हम कह रहे हैं कि जुड़ने की बात है, तो मस्तिष्क में इतने विचार चलते रहते हैं और विचार अनकॉन्शियसली वो चलते रहते हैं और हमारा काम हम करते रहते हैं। अब ऋषि जो थे वो क्या करते थे, वो जुड़ जाते थे, जैसे कि मैंने कहा वो जहाँ है जिस समय जहाँ है वो वहीं पे है, ऐसा नहीं है कि अभी है, जैसे अभी हम यहाँ बैठे हुए हैं शरीर से, लेकिन मन हमारा कहीं और दौड़ रहा है, मन में कुछ और चल रहा है, मे बी कि कब ये सेशन खत्म होगा, कब हम हमारा क्लास अटेंड करेंगे, या कब ये पैंडेमिक खत्म होगा और कब सब कुछ ठीक हो जाएगा, मन चलते रहता है और हमको पता ही नहीं चलता कि मन में कैसे विचार है, हम उनको देखते ही नहीं है कभी। तो मन भी हमको दिखने लगता है जब हम आसन और प्राणायाम का अभ्यास करते हैं या हम लोग श्वास को देखते हैं। तो क्या क्या देखते हैं, हम शरीर को देखते हैं, हम हमारे श्वास को देखते हैं, और उसके बाद में हमको हमारा मन दिखने लगता है। और जैसे ही मन दिखने लगता है तब हमको पता चलता है कि मन तो भटकता रहता है, तो इसीलिए हम किसी भी चीज के ऊपर में कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पाते। तो अगर हम जुड़ जाते हैं जो भी काम कर रहे हैं उससे, अगर हम जुड़ गए, जैसे अभी हम यहाँ बैठे हैं, हम क्या सुन रहे हैं, हमारा पूरा मन उसी में है कि हम क्या सुन रहे हैं, या अगर हम कोई काम कर रहे हैं, समझो हम झाड़ू लगा रहे हैं तो पूरा मन झाड़ू लगाने में है, अगर हम खाना बना रहे हैं तो पूरा मन खाना बनाने में है, तो आप देखेंगे कि वो खाना भी बहुत अच्छा बनता है, उसमें टेस्ट भी उतरती है, तो हम कहते हैं कि अरे खाना बहुत अच्छा बना। इसी तरह से अगर हम पढ़ाई कर रहे हैं तो पूरा मन पढ़ाई में लग गया अगर हमारा, तो जो एक घंटा बैठ के आप पढ़ रहे हैं या याद करने की कोशिश कर रहे हैं वो सकता है स्टूडेंट्स के लिए बहुत बेनिफिशियल है कि वो 10 मिनट में आपका काम हो जाएगा और आपको लगेगा अरे ये कितने जल्दी मुझे याद हो गया। या अगर आप क्लास अटेंड कर रहे हैं तो क्लास अटेंड करते करते जो भी आपके शिक्षक बता रहे हैं आप उनसे जुड़ गए, तो अगर आप उनसे जुड़ गए और 100% आप वहीं पे है तो जो भी वो बता रहे हैं वो आपको तुरंत समझ में आ जाएगा, और नॉट ओनली आपको समझ में आएगा वो आपको याद भी रहेगा, वो इस तरह से याद रहेगा कि आप कभी उसको नहीं भूलेंगे, तो आपको वो एग्जाम में भी याद आएगा और एग्जाम के बाद भी आपको हमेशा याद रहेगा, वो कभी नहीं भूलेंगे। तो जो भी काम कर रहा है, चाहे आप पौधों को पानी डाल रहे हैं,
आप ड्राइविंग कर रहे हैं, यानी अगर हमारा मन भटक गया तो ड्राइविंग में क्या हो जाता है, एक्सीडेंट। इसी तरह से अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं, मन भटक गया तो आपकी पढ़ाई छूट गई, तो पढ़ाई से आप कहीं और चले गए, आपको पता ही नहीं कि आप कर रहे हैं। तो कोई भी काम है आप 100% देके कीजिए, तो आप देखिए कि काम कितना अच्छी तरह से होता है, एकदम परफेक्ट काम है, और उसका हमको एक सेटिस्फेक्शन भी मिलता है। तो ये कैसे संभव है, तो अगर हम आसनों का अभ्यास करते हैं, प्राणायाम करते हैं, तो प्राणायाम में बेसिकली हम क्या करते हैं, हम हमारे श्वास की तरफ देखते हैं, तब जाके हमको पता चलता है कि हमारा श्वास कैसे चलता है। अभी हम देख रहे हैं, अभी हम हमारा श्वास चल रहा है, अनजाने में श्वास ले रहे हैं, हमको नहीं मालूम कि हम एक मिनट में कितना श्वास ले रहे हैं। लेकिन अगर हमको हम कोविड अगर हमको अटैक करता है तो हमको पता चलता है कि हमारे यहाँ ब्रीथिंग एकदम कम हो गया है, ऑक्सीजन कम हो गया है। तो जितना डीप हमारा ब्रीदिंग चलता है, वो अगर हमारा पेट तक जाता है, तो उतना हमको ऑक्सीजन मिलता है। अब इसके लिए खान पान भी हमारा बहुत सही तरह से होना बहुत जरूरी है। तो खान पान की तरफ भी अगर हम ध्यान रखते हैं, अब आसनों का अभ्यास करना है, तो वो बेसिकली सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि आसन हमेशा खाली पेट किए जाते हैं, या प्राणायाम जो है वो हमेशा खाली पेट किए जाते हैं, कभी भरे पेट नहीं किए जाते। भरे पेट किए जाने वाला सिर्फ एक ही आसन है, वो है वज्रासन, जो हम खाना खाने के बाद कर सकते हैं। अगर हम खाना खाने के बाद वज्रासन करते हैं तो हमारा जो डाइजेशन है वो एकदम परफेक्ट होता है, तो हमारा पेट भी साफ होता है। तो अगर हमारे दो सिस्टम है वो अगर ठीक तरह से चलते हैं, एक है डाइजेस्टिव सिस्टम, दूसरी है रेस्पिरेटरी सिस्टम, ये अगर दो तरह से दो सिस्टम अगर परफेक्टली चलती है तो कोई स्ट्रेस हमको रहता ही नहीं। आप देखना कि कोई इंसान बहुत चिड़चिड़ा रहता है, क्यों चिड़चिड़ा रहता है, कई बार हमारे पेट में इतना मल रहता है कि वो मल की वजह से हमारा उसका असर हमारे मन पर पड़ता है और हम लोग चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो अगर हमारा पेट ठीक तरह से साफ हो गया, हमारा ब्रीदिंग अगर ठीक रहा, आप देखना कभी जब भी हमको गुस्सा आता है तो हमारा ब्रीदिंग एकदम बढ़ जाता है। तो प्राणियों का भी, जो प्राणी सबसे ज्यादा यानी उसका, आपने अगर कुत्ते को देखा होगा तो वो किस तरह से मुंह हमेशा खुला रहता है उसका, और बहुत फास्ट ब्रीदिंग रहता है उसका, तो उसकी उम्र 13-14 साल की रहती है। और हम कहते हैं कछुआ, कछुआ एकदम स्लो ब्रीदिंग करता है, एकदम डीप, यानी पता ही नहीं चलता कि वो ब्रीथ कर रहा है कि नहीं। तो सबसे लंबी उम्र जो है वो कछुओं की रहती है। तो हम मनुष्य है, तो मनुष्य को भी एक 100 साल का हम कह सकते हैं, औसतन 100 साल की उम्र हमको मिली है, लेकिन हम जीते कितना है, कई बार 60 साल, 70, कोई 80 साल, 100 साल या 120 वर्ष तक हम जी सकते हैं अगर हमारा ब्रीदिंग प्रॉपरली चलता है। तो हम क्या करते हैं, हमारा गुस्से के टाइम में, या जब भी हम एक्साइट हो जाते हैं कोई भी कारण से, या स्ट्रेस आ जाता है, तो स्ट्रेस के इसमें हमारा जो ब्रीदिंग अफेक्ट हो जाता है और वो बहुत फास्ट चलता है। अगर ब्रीदिंग फास्ट हुआ तो ऑक्सीजन का जो सप्लाई बॉडी को होना चाहिए वो ठीक तरह से होता ही नहीं है। तो ब्रीदिंग अगर हमको नॉर्मल करना है तो आसन करते रहो, फिर अगर हम उसके साथ साथ प्राणायाम को भी जोड़ देते हैं, तो प्राणायाम अगर ठीक से करते हैं तो हमारा ब्रीदिंग जो है एकदम इतना नॉर्मल हो जाता है, और कोई भी सिचुएशन आए, कोई भी परिस्थिति आए, हमको तनाव नहीं आता, हम उस सिचुएशन को बहुत ही शांत तरह से उसको फेस कर सकते हैं। उस समय क्या डिसीजन लेना है, क्या करना है, ये जो डिसीजन मेकिंग है वो उस समय हमको पॉसिबल हो जाता है। नहीं तो अगर हम स्ट्रेस में गए तो क्या हो जाता है, पैनिक हो जाता है, और पैनिक होके कोई भी काम हमारा ठीक से नहीं होता, फिर और गलतियां हमारी बढ़ती जाती है। तो इतना बड़ा प्रभाव हमारे शरीर पर, हमारे मन पर, हमारे श्वास पर योग और आसनों की वजह से पड़ता है। अगर ये हम ठीक से करें तो हमारी जिंदगी जो है वो हम अच्छी तरह से जी सकते हैं। तो जैसे मैं अभी ऋषियों के बारे में कह रही थी, हमने सुना है कि हमारे जो ऋषि हिमालय में भी रहते हैं। अब हिमालय में कैसे रहते हैं, वहां इतनी ठंड है, तो उनके पास उतनी सुविधाएं भी नहीं है जो हमारे पास है, या गर्मी भी है, जैसे स्वामी जी भी थे तो गर्मी के टाइम में भी वो बहुत अच्छे से, उनको कोई असर नहीं होता था, और जो ऋषि लोग अभी भी हम कहते हैं कि वो वहां है, कैसे रहते हैं इतनी ठंड में, तो इट इज बिकॉज ऑफ प्राणायाम। तो जो प्राणायाम या योग से उनको सिद्धि प्राप्त होती है शरीर पर, हमारे अपने मन पर जो काम करते हैं उसके वजह से उनके लिए पॉसिबल हो जाता है। जैसे कि प्राणायाम के बारे में हम कहते हैं तो हमको पता ही नहीं है कि हमारा जो ब्रीदिंग है वो एक टाइम सिर्फ एक नॉस्ट्रिल से चलता है, आइदर लेफ्ट नॉस्ट्रिल चलता है या राइट नॉस्ट्रिल। अगर लेफ्ट नॉस्ट्रिल हमारा चलता है तो हमको, हम उसको कहते हैं चंद्रनाड़ी। तो चंद्रनाड़ी चलने से हमारा शरीर जो है वो ठंडा हो जाता है। तो गर्मी के दिनों में अगर हम उसको उपयोग में लाते हैं तो हमारा शरीर ठंडा रहता है। और जो राइट नॉस्ट्रिल है उससे, उसको हम कहते हैं सूर्य नाड़ी। तो उष्ण
तो उससे हमको हीट मिलती है, तो ठंडी की दिनों में अगर वो ये चलता है तो उससे, तो ये बहुत ही गहरा एक ये है। अभी तो मैं बहुत ऊपर ऊपर आप सबसे ये जो भी कह रही हूँ बेसिक आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो ये जो शास्त्र है बहुत ही गहरा है और उसके एक एक सूत्र दिए गए हैं और वो सूत्र से हम वो शास्त्र की जो है गहराई कि मन पर कैसा प्रभाव पड़ता है, चित्त पर कैसा प्रभाव पड़ता है, शरीर पर कैसा प्रभाव पड़ता है, और शरीर मन यानी हमारे मन में जो विचार उठते हैं उसके ऊपर भी, चाहे वो लोभ हो चाहे मोह हो या क्रोध हो, यहाँ तक ये जो है योग का अभ्यास है वो हमको ले जाता है। हम क्या जानते हैं जनरली कि योग का अभ्यास रोग निवारण के लिए होता है, तो योग निवारण ये तो बहुत ही बेसिक इसका एक फायदा हुआ आसनों का। इससे भी अगर गहराई में हम जाते हैं तो उसका प्रभाव जो है वो मन पर भी पड़ता है और श्वासोश्वास पर भी पड़ता है। तो आज के युग में अगर हम स्ट्रेस फ्री रहना चाहे तो उसके लिए हमको क्या करना चाहिए, योगाभ्यास करना चाहिए। योगाभ्यास में और एक चीज है, वह है सूर्य नमस्कार यानी सैल्यूटेशन, सन सैल्यूटेशन जिसको हम कहते हैं, इट्स अ कंप्लीट आसनों का एक सीरीज है। वो अगर हम रेगुलर में बच्चे अगर आप करते हैं तो उसका आपको बहुत फायदा होता है। अलग अलग उम्र के पड़ाव में अगर आप आसनों का, बच्चे अगर आसन करते हैं तो उनका हेल्थ, उनकी जो हाइट है वो बढ़ती है, वो कॉन्सेंट्रेट अच्छा कर सकते हैं। फिर मीडियम एज के या टीन एज के बच्चे अगर करते हैं तो टीन एज में या अडल्ट एज में अगर आप आने के बाद करते हैं तो पढ़ाई आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं और आप बहुत उत्साहपूर्णता आप रहते ही है, लेकिन आप उसको प्रॉपरली चैनलाइज कर सकते हैं। महिलाएं अगर योग करती है तो महिलाओं को जो भी एक स्ट्रेस रहता है या जो उनकी जो शारीरिक या जो भी उनको व्याधि हो सकती है अलग अलग टाइम में, उस व्याधि से वो मुक्त हो सकते हैं। अगर वृद्ध लोग वो करते हैं तो उनकी जो उम्र है वो बढ़ जाती है, लॉन्जिटिविटी हमारी बढ़ती है। तो अलग अलग एज में अलग अलग उसके प्रभाव है, अलग अलग रोग के लिए आसन अलग अलग आसन है। तो अगर आप बहुत अच्छे से इसको करना चाहते तो रिसेंटली जो हमारे कॉलेज ने वर्कशॉप ऑर्गेनाइज किया बेसिक योगासन का मॉड्यूल है, उसमें वो आप जरूर देखिए और आप देखिए कि सर ने कितनी अच्छी तरह से उसमें आसन सिखाया है और कितने धीमी इससे और पेशेंस के साथ उन्होंने हमको सिखाया है। तो वो मॉड्यूल अगर आप देखते हैं उसमें उत्थित विवेकासन है, फिर हलासन है, अलग अलग आसन, ताड़ासन है, वो सारे उन्होंने हमसे करवाए और वो वहाँ पे आप देख सकते हैं। वो आप जरूर देखिए, बेसिक आसन और बेसिक प्राणायाम का मॉड्यूल आपको वहाँ पे सीखने को मिलेगा। और उसके बाद अगर आप और भी इसमें गहराई में जाना चाहते हैं तो जनार्दन स्वामी योगाभ्यासी मंडल है, आप उनके योगाभ्यासी के, अभी पहले तो वर्ग वहाँ पे होते थे लेकिन अभी बंद होने की वजह से ऑनलाइन वर्ग उनके भी चालू है। अगर आप नेट पे सर्च करते हैं तो आपको उनकी URL मिल जाएगा, आप सर्च कर सकते हैं। और जब भी पैंडेमिक कम हो जाता है और वर्ग शुरू हो जाते हैं तो आप आश्रम की तरह का वहाँ का माहौल है रामनगर में, आप जरूर वहाँ जाइए और वहाँ की डिसिप्लिन और जिस तरह से आसन और उसका प्रभाव हमारे पर कैसा करता है होता है वो आप देखिए। अभी जैसे मुझे लगता है कि आसन जो है वो ऐसी चीज है कि हम उसका करने से ही उसका प्रभाव हमको पता चलता है, और प्रभाव होता ही है, ऐसा होता ही नहीं कि प्रभाव, जैसे एक शक्कर की मिठास की तरह है, एक शक्कर का दाना हमने खाया तो उसकी मिठास हमको मिलती है, हम ऐसा नहीं बोल सकते कि हमको मिठास पता, हमने शक्कर खाई और हमको मिठास नहीं मिली। तो इसी तरह से हमने आसन किए, थोड़ा सा भी प्रयास किया तो प्रसन्नता आनी ही आनी है। तो आज के इस योग दिवस के उपलक्ष्य में मैं आप सभी को प्रार्थना करती हूँ कि आप आसन और प्राणायाम का अभ्यास जरूर कीजिए और आप खुद महसूस कीजिए कि कैसे आप उससे अभी जो ये दौर चल रहा है उसमें आप तनाव फ्री, तनाव मुक्त और स्ट्रेस फ्री रह सकते हैं। और अगर आप तनाव फ्री है तो आप आपके आजू बाजू का वातावरण भी तनाव फ्री रख सकते हैं। तो एक जन कर रहा है तो उसका प्रभाव पूरे वातावरण में पड़ता है। तो जरूर आसन कीजिए और प्राणायाम कीजिए और ठीक तरह से सीखने के लिए अपना जो 5 दिन का वर्कशॉप है उसके मॉड्यूल्स देखिए, और भी गहराई में जाने के लिए पूर्ण एक आसनों की जो सीरीज जो है वो आप सीखिए। तो आई एम वेरी थैंकफुल टू द ऑर्गेनाइजर्स और आई एम ऑल्सो थैंकफुल टू प्रिंसिपल केटी थॉमस सर फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू इंटरेक्ट विथ यू एंड आई थैंक ऑर्गेनाइजर्स, थैंक यू। Thank you, Ashwini ma'am. Thank you. It gives me immense pleasure to acknowledge our gratitude on behalf of the organizing committee. At the onset, I would like to thank our guest speaker, Dr. Ashwini Paradkar, for accepting our invitation. You have not only spared your time for us, but enriched us with your treasure of knowledge.
I express my gratitude to our principal, Dr. Katie Thomas, for making us a part of his vision so that the students learn something more constructive and productive while they are safe at home. The body benefits. I would also like to thank all the faculty and students for participating in this event. The body benefits from movement and the mind benefits from stillness. It is only through yoga that these two goals can be achieved for good health. I, Esmeralda Joseph, would like to end this short session with my warm wishes. I wish you all good health. Thank you everybody for joining us. Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya He Bharata Bhagya Vidhata Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravida Utkala Vanga Vindhya Himachala Yamuna Ganga Utchala Jaladhi Taranga तव शुभ नामे जागे तव शुभ आशीष मांगे गाहे तव जय गाथा जन गण मंगल दायक जय हे भारत भाग्य विधाता जय हे जय हे जय हे जय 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 हे